मैं बहुत सेटिस्फाइड हूँ। तो मैं आप सबको भी रिकमेंड करती हूँ कि आएँ डॉक्टर उमर से अपना ट्रीटमेंट करवाएं। डॉक्टर उमर फयाज़ के हाथों में इतना जादू है, आप बिलीव करें कि मैं बहुत रिलैक्स फील कर रही हूँ। थैंक यू डॉक्टर। बहुत ज़बरदस्त फील कर रहा हूँ मैं आपसे, यकीन करें मिलकर। विदाउट एनी मेडिसिन माशाल्लाह इन्होंने मेरा पूरा आर्म जो है वो सही कर दिया है। इस वक्त मुझे ना होने के बराबर पेन हो रहा है। ऑल्दो हम 3 दिन बाद फॉलोअप पाएंगे और एग्जैक्टली अपना रिव्यू देंगे कि कितना रिलीफ है।